तो गाइस ये जो कंप्लीट पीसी बिल्ड है 25,000 रुपीज का बजट गेमिंग पीसी बिल्ड है। सो मैम इसमें हमने क्या क्या कंपोनेंट्स यूज फर्स्टली किए? हमारे से कोई भी पीसी बिल्ड करोगे तो उसके साथ गेमिंग कीबोर्ड माउस फ्री मिलेगा। उसके बाद है प्रोसेसर Ryzen 5 का 5600G। इसके बाद गीगाबाइट का B450M के मदरबोर्ड यूज किया है। इसके बाद हमने रैम यूज किया है 16GB 3200 मेगाहर्ट्ज की XPG की। उसके बाद क्रूशियल की 500GB NVMe SSD यूज किया है। एंड देन थर्मलटेक का 450 वॉट पावर सप्लाई यूज किया है। और लास्ट 4 फैन वाला कैबिनेट यूज किया। और पूरे पीसी का प्राइस है 25,000 विद GST। तो गाइस अगर कोई कंप्लीट पीसी बिल्ड बाय करना रहेगा तो आप आज डिजिटल लैंस को जरूर कांटेक्ट कर सकते हो। मैम का नंबर मैंने पिन कमेंट में दे दिया है।